अब कोलकाता से मेरा नेक्स्ट प्लान था नागालैंड जाने का, लेकिन कल जब मैं इस फूलों की मार्केट में घूम रहा था तब कुछ लोगों से बात करते हुए पता चला रास्ते में एक भव्य मंदिर पड़ता है जिसका नाम है कामाख्या। अब मैंने इस मंदिर के बारे में पहले सुना तो था लेकिन पता नहीं था कि ये कहाँ है, पर अब मैं जो उसी रास्ते से होकर जाने ही वाला हूँ तो सोचा चलो एक बार दर्शन करके आते हैं। तो हावड़ा स्टेशन पर आया, लेकिन ऐसी भीड़ देखकर तो मेरा सारा मूड ऑफ हो गया। अब पहले ही मैं कन्याकुमारी से कोलकाता तक भीड़ में ही आया हूँ, लेकिन ट्रेन के अंदर घुसते ही मुझे एक बढ़िया सीट मिल जाती है और रात होते ही जिस सीट पर मैं बैठा था वो पूरी सीट खाली हो जाती है, जिसकी वजह से रात को आराम से सो के नेक्स्ट मॉर्निंग में पहुंच जाता हूँ गुवाहाटी। फिर स्टेशन की वेटिंग रूम में फ्रेश होकर इस लोकल बस से मैं आ जाता हूँ मंदिर। खैर मिलते हैं कल और साथ में मंदिर देखते हैं।